बैठक कमरे की शांत सुबह की रोशनी में माँ सोफे पर गहरी नींद सो रही है, जो छोटे से नाटक से अनजान है, जो अभी होने वाला है। एक शरारती बिल्ली का बच्चा चंचल इरादे से चमकती आंखों के साथ कैंची की एक जोड़ी को पकड़ता है। एक झटके से यह एक पुरस्कार का दावा करता है। माँ के बहते बालों का एक ताला जैसे खजाने के रूप में झगड़ा हुआ। तूफानी मैदान में एक बिल्ली का बच्चा